मैं आया था मोस्ट गल्फ स्टील में गाड़ी को लोड करने के लिए, लेकिन जहां पर कंपनी की एक गाड़ी बिल्कुल जो ख़त्म हो चुकी है, और ये अभी नई गाड़ी थी, थोड़ा ही समय चली है, लेकिन एक्सीडेंट होने की वजह से पूरी ख़त्म हो गई। ड्राइवर तो मुझे लगता नहीं है बचा होगा, अगर आपको लगता है थोड़ा बता देना। तो ये गाड़ी का अभी देखो, यूडी की गाड़ी है, स्कॉट पूरी तरह ख़त्म हो गई है, पूरी तरह ख़त्म। कैबन तो बजा ही नहीं इसका, ड्राइवर मालूम नहीं अभी बजा है कि किधर नहीं है।